निक्कू से किसी ने आपको दिल से याद किया है। निक्कू से किसी को आपसे पर्सनल बात करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो कृपया करके उनका फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो निक्कू से, प्लीज पिक अप द कॉल। निक्कू से आप क्या कर रहे हो? आप कहाँ पर बिजी हो? किसी को अर्जेंट बात करना है। सो कृपया करके फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो निक्कू से, प्लीज पिक अप द कॉल। निक्कू मैडम, आपकी फ़ोन बज रहे हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए।